ये है हमारा प्यारा सा डॉगी, छोटा सा। इसका नाम जैकी है और इसकी मदर की जो वीडियो है वो मैंने पहले डाली हुई है इसी चैनल पे, आप वो भी देख सकते हैं। इसकी मदर का नाम है मीनाक्षी और इसका नाम है जैकी। बहुत ही क्यूट सा है ये, थोड़ा सा जैकी बोलते ही आ जाता है। आज इसके साथ किसी ने होली खेली है, देखो पिंक रंग लगाया हुआ है इसको। तो हमें कुत्तों को तो रंग नहीं लगाना चाहिए होली पे, क्योंकि इनकी स्किन में प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत तो चलता है। ये देखिए कितना प्यारा डॉगी है ये।